किस रेट में दे रहे हो भैया 15,000 रुपए से फ्री स्टार्ट कर दिया डबल डोर का। क्या बात, 15,000 रुपए में स्टार्ट कर दिया। कंडीशन देखो, सबों की कंडीशन ऐसी मिलने वाली है, बिल्कुल ब्रांड न्यू। जी बिल्कुल। ये देखो ब्रांड न्यू कंडीशन मिलने वाली है। किस कंपनी का होने वाला है? परफुल ब्रांड का मिलने वाला है। ये देखो कंडीशन बिल्कुल ब्रांड न्यू होने वाली है। बॉटम माउंट चेक करो, जो शोरूम पे 62,000 रुपए का रहा, ये दे देंगे अपने व्यूअर्स को सिर्फ और सिर्फ 15,999 रुपए में। स्क्रीन पे नंबर चल रहा, ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी भी करवा देंगे। हिंदुस्तान के किसी भी कोने में आना, वहीं है भजनपुरा, पिलर नंबर 70 के जस्ट सामने विक्टोरिया पब्लिक स्कूल के बेसमेंट में।